सिया राम जय राम बोल सियावर रामचंद्र जी की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। मैं पुण्य करि प्रमाण कृतुबानी बेगी फिरब सुनि सुमुखि सयानी। दिवस जात नहीं लागहि मारा सुंदर सिखवन सुनहु हमारा। जो हट करहु प्रेम बस बामा तो तुम दुख पाबहु पाउब परिणामा। कानन कठिन भयंकर भारी घोर धाम हिम भारी बयारी। कुश कटंक मग काकर नाना चलब पया देहि बिनु पद त्राना। चरण कमल मृदु मंजु तुम्हारे मारग अगम भूमि दर भारे। कंदर खोह नदी नद नारे अगम अगाध न जाहि निहारे। भालु भाग ब्रक के हरि नागा करहि नाद सुनि धीरजु भागा। भूमि शयन बल कल बसन असनु कंद फल मून। ते की सदा सब दीन मिलही सब समय अनुकूल। सियावर राम जय जय राम। नर हार रजनी चर चरही कपट भेष विधि कोटिक करही। लागही अति प्रहार पहार कर पानी विपिन विपति नहीं जाय बखानी। ब्याल कराल बिहक बन घोरा निशिचर निकर नारी। नर चोरा डर पही धीर गहन सुधि आए। मृगलोचन तुम भीर सुधाए। हंस गवन तुम नहीं बन बोएगु। जोगु सुनि अपजस मोहि देह ही लोगु। मानस सलिल सुधा प्रतिपाला जियन किलवन पयोधि मराला। नव रसाल बन बिहरिन शीला। सोह की कोकिल विपिन करेला। रहो भवन अस हृदय बिचारी। चंद बदनि दुख कानन भारी। सहज सुहृद गुर स्वामी सिख जो न करे सिरमानी। सो पछताई अघाई उर अवसि होए हित हानि। सियावर राम जय जय राम। सुनि मृदु बचन मनोहर पिय के। लोचन ललित भरे जल सिय के। शीतल सीख दाहक भय के से। चकहई शरद चंदन सिजे से। उतरुन आओ बिकल बेदेहि। तजन चहत सुचि स्वामी सनेही। बरबस रोकि बिलोचन भारी। धरि धीरज उर अवनि कुमारी। लागी सासु पग कह कर जोरी। क्षम विदेहि बड़ी अभिनय मोरी। दी प्राण प्रति मोहि सिख सोई। जहि विधि मोर परम हित होई। मैं पुनि समुझुदि की मन माहि। प्रिय वियोग सम दुख जग नाही। हे समुखी हे सैनी सुनो। मैं भी पिता के वचनों को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा। दिन जाते देर नहीं लगेगी। हे सुंदरी हमारी यह सीख सुनो। हे वामा यदि प्रेम वश हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन और भयानक है। वहां की धूप जड़ा वर्षा और जाड़ा और वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक है। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ है। उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर है। और रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत है। पर्वतों की गुफाएं खो नदियां नद और नाले ऐसे अगम्य और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ बाघ भेड़िए सिंह और हाथी ऐसे शब्द कहते हैं कि उन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। जमीन पर सोना पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंदमूल फल का भोजन करना होगा। और वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे। सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। मनुष्य को खाने वाले निशाचर फिरते रहते हैं। वे करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है। वन की विपत्ति बखानी नहीं जा सकती। वन में भीषण सर्प भयानक पक्षी और स्त्री पुरुष को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की याद आने मात्र से धीर पुरुष भी डर जाता है। हे मृग लोचनी तुम स्वभाव से ही डरपोक हो। हे हंस गमनी तुम वन के योग्य नहीं हो। तुम वन जाने की बात सुनकर मुझे अपयश देंगे। मान सरोवर के अमृत के समान जल से पानी पाली हुई हंसिनी कहीं खारे समुद्र में जा सकती है। नवीन आम के वन में विहार करने वाली कोयल क्या करील के जंगल में शोभा पाती है। हे चंद्रमुखी हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर ही पर रहो। मन में बड़ा कष्ट है। सौभाग्य की हित चाहने वाले गुरु और स्वामी की सीख को जो सिर चढ़ाकर नहीं मानता वह हृदय में भर पेट पछताता है और उसके हित हानि अवश्य होती है। प्रियतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री रामचंद्र जी की यह शीतल सीख उनको कैसी जलाने वाली हुई जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे यह सोचकर व्याकुल हो उठती है कि पवित्र और प्रेमी
स्वामी मुझे छोड़कर जाना चाहता है। नेत्रों के जल को जबरदस्ती रोक कर भी पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर सास के पैर लगाकर हाथ जोड़कर कहने लगी, हे देवी, मेरी बड़ी भारी हिटाई क्षमा कीजिए। मुझे प्राण पति ने वही शिक्षा दी है जिससे मेरा परम हित हो, परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है। बोल सियावर रामचंद्र जी की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय।